नमस्ते नन्हे दोस्त। अपनी आंखें धीरे से बंद करो, एक गहरी सांस लो जैसे आप फूल सूंघ रहे हो। अब बाहर निकालो जैसे आप मोमबत्ती बुझा रहे हो। क्या आपने कभी ऐसे शेर के बारे में सुना है जो अपनी छींक से पूरे जंगल को बचाता है? तो चलो आज हम एक ऐसे ही जंगल में चलेंगे। यहाँ सब कुछ उल्टा पुल्टा है। शेर झाड़ी के पीछे छुपा हुआ था, वह कांप रहा था। तभी एक छोटा सा जुगनू उड़ता हुआ आता है। शेर डर जाता है और चिल्लाने लगता है, बचाओ बचाओ, उड़ता हुआ बम, ये मुझे जला देगा। तभी चिटकी चींटी हाथ में एक छोटी सी लाठी लेकर आती है और डांटते हुए कहती है, ए शेर राजा, ये बम नहीं जुगनू है। क्या रोज रोज का नाटक लगा रखा है, पूरे जंगल की नींद खराब कर दी है। शेर बोला, पर चिटकी ये चमक रहा है और देखो वह पेड़ पर भूत जैसा लग रहा है। चिटकी बोली, वह भूत नहीं, बरगद का पेड़ है और तुम शेर हो, जंगल का राजा, तुम्हें दहाड़ना चाहिए। शेर बोला, मुझे दहाड़ना नहीं आता है, मुझे तो बस छींक आती है। तभी अचानक जंगल में एक अजीब सी आवाज आती है, कचर कचर। उल्लू पेड़ से नीचे गिरता है क्योंकि उसकी नींद टूट गई है। अरे भाई, ये कौन शोर मचा रहा है? मेरा चश्मा कहाँ है? मुझे उजाले में कुछ नहीं दिखता है। चिटकी कहती है, उल्लू देखिए, कोई शिकारी जंगल का फल चोरी करने आया है। दूर एक परछाई दिखती है। शेर डर के भागने की कोशिश करता है, पर चिटकी उसकी पूंछ पकड़ देती है। भागो मत शेर, तुम्हें अपनी छींक का इस्तेमाल करना होगा। शेर बोला, मेरी छींक, पर उससे क्या होगा? चिटकी कहती है, बस जोर से छींको। जैसे ही शिकारी पास आता है, शेर अपनी पूरी ताकत लगाकर छींकता है। इतना जोरदार छींक था कि सामने वाला शिकारी हवा में उड़कर झाड़ियों में गिर जाता है और उसका मुखौटा उतर जाता है। वह गोलू बंदर था जो मजाक कर रहा था। गोलू बंदर बोला, अरे बाप रे, शेर की छींक है या तूफान? मैं तो बस मजाक कर रहा था। उल्लू बोला, वाह शेर, तुम्हारी छींक ने तो कमाल कर। चिटकी कहती है, देखा शेर, जरूरी नहीं कि तुम दहाड़ो ही, तुम्हारी जो कमी थी वही आज तुम्हारी ताकत बन गई है। शेर बोला, तो क्या अब मुझे डरने की जरूरत नहीं? चिटकी बोली, डर तो सबको लगता है शेर, बस डर के सामने छींकना आना चाहिए।